देखो मैंने आज का आर्टिकल शो करी, इसकी मॉडल पिक आ जाएगी पिंक एंड ब्राउन का कॉम्बिनेशन, ठीक है। ब्राउन कलर में इसकी शॉल आ रही है, ठीक है। प्लेन आ गया इसका ट्राउजर, ये आ जाएगी इसकी बैक साइड। बैक का जो है वो एम्ब्रॉयडर्ड बॉर्डर आएगा, बाकी सेंटर में सारा स्प्रे आएगा। ये आ जाएंगी इसके साथ स्लीव्स फैंसी टच के साथ इस तरह से, और इसी तरह से इसका कुछ दामन बना हुआ है, ये चेक करें। और बाकी ऊपर सारा एम्ब्रॉयडर्ड स्प्रे आ गया। ये आ जाएगी इसके साथ अक्राइलिक एम्ब्रॉयडर्ड शॉल। पल्लू जो है वो इस तरह से रेडी टू वेयर इस तरह से आएंगे एम्ब्रॉयडरी के साथ, ठीक है।